भाई मैं पपीता गिरा रहा हूँ, तू अच्छे से पकड़ना। अबे यार ये तो कच्चा ही टूट गया। रुक जा भाई, इस बार पक्का तोड़ता हूँ। सॉरी भाई, तेरे सिर पे मैंने जानबूझकर नहीं गिराया। चल अब घर चलते हैं। भाई जल्दी से आके बैठ। हाँ हाँ अभी बैठा। अरे मैं तो बैठ ही नहीं पा रहा। चल फिर से कोशिश कर, अभी करता हूँ। चल भाई। अबे क्या कर रहा है, जल्दी रोक, मैं लटक गया हूँ। पटाखा फोड़ लेता हूँ। अबे ये क्या बवाल कर दिया मैंने, इसका तो मुंह काला हो गया। ये जिंदा है या मर गया?